अभी तक हमारे कंपनी में 10 से 15 ड्राइवर एंड सुपरवाइज़र इंजीनियर पहुंच सका भाई। अगर कोई आना चाहता है तो ग्रुप के माध्यम से आ सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और मेरा सीनियर सुपरवाइज़र भी है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। किसी को अगर आना चाहते हैं ग्रुप के माध्यम से तो आ सकते हैं भाई, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, कोई फॉर्जरी नहीं, कोई धोखेबाज नहीं है, ठीक है। 100% यूपी, बिहार, बंगाल या एमपी का कहीं भी हम लोग भर्ती कोई स्टेट का भी कर सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है।